जुकाम खांसी होना काफ़ी टाइम से अगर परेशान है, मौसम चेंज हो रहा है, आपको जुकाम खांसी हो रहा है, तो इसके लिए आपको बेस्ट मेडिसिन कौन सी लेना चाहिए और कैसे इसके ट्रीटमेंट करना चाहिए, कैसे आप इसका इलाज कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में, छोटे से वीडियो में बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप सभी के साथ में शेयर करने वाला हूँ। मैं डॉक्टर लोकेंद्र DPH BHMS, स्वागत है आप सभी का फिर से एक नए फ्रेश वीडियो में। चलिए शुरू करते हैं। यदि आप इस तरह ही हेल्थ के बारे में जानना चाहते हैं तो सब्सक्राइब करें ये चैनल और बेल आइकन दबाएं ताकि हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले समझते हैं जुकाम खांसी वेदर चेंज होने पर क्यों होता है और इसके लिए बेस्ट ट्रीटमेंट क्या होता है और कैसे समझे कि ये कोई बड़ी बीमारी तो नहीं है या फिर कॉमन कफ कोल्ड की हमें प्रॉब्लम है। तो सबसे पहले ये समझना होगा जुकाम खांसी होता क्यों है। देखिए, जुकाम खांसी होने के 3-4 रीजंस होते हैं। सबसे पहला होता है बैक्टीरियल इन्फेक्शन, वायरल इन्फेक्शन। इसके अलावा होता है कि हम कोई ठंडी बंडी चीज़ खा लें या हम कोई बाहर की चीज़ें ज़्यादा खा रहे हैं, या फिर हो सकता है कि कोई पेशेंट को हैबिचुअल हो, हैबिट हो, या कई पेशेंट ऐसे होते हैं जिनको वेदर चेंज होने पर ये समस्या होती हो, धूल मिट्टी कण से एलर्जी हो किसी को। ऐसी भी समस्याओं की वजह से आपको जुकाम खांसी की शिकायत हो सकती है। तो सबसे जो कॉमन होता है, इस सीज़न में वायरल इन्फेक्शन होता है। इस सीज़न में वायरल इन्फेक्शन सबसे ज़्यादा फैलता है क्योंकि मौसम चेंज हो रहा है और ये ठंडा मौसम है। तो ठंडे मौसम में ज़्यादातर जो बैक्टीरिया वायरसेस होते हैं ये ग्रो कर जाते हैं, इसलिए इस सीज़न में ये प्रॉब्लम ज़्यादातर देखने को मिलती है। और आप अभी देखेंगे कि जुकाम खांसी छींक आना ये बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है इस समय की। तो वेदर चेंज होने पर, यानी कि बरसात के मौसम में, जब भी बरसात आती है, बरसात रहती है, उस टाइम पर ये जुकाम खांसी कफ कोल्ड रहना एक कॉमन बात होती है। तो इसके लिए इलाज क्या होना चाहिए, कैसे पहचाने कि आपको ये कोई बड़ी प्रॉब्लम तो नहीं है। इसको पहचानने के लिए सबसे पहले आपको देखना होगा कि ये समस्या हमें कब से है। एक्यूट प्रॉब्लम है, क्रॉनिक प्रॉब्लम है। अब एक्यूट और क्रॉनिक क्या होता है? एक्यूट का मतलब होता है कि हमें अभी 2-4-10 दिन में ही प्रॉब्लम आई है, और क्रॉनिक का मतलब होता है कि उस प्रॉब्लम को 21 दिन से ज़्यादा हो चुके हैं, 1 महीने से ज़्यादा हो गया, 6 महीने से चल रही है, 3 महीने से चल रही है, 2 महीने से चल रही है, प्रॉब्लम ठीक नहीं हो रही है, तो वो क्रॉनिक में कन्वर्ट हो जाएगा। अब क्रॉनिक जो प्रॉब्लम है ये किसी न किसी स्पेसिफिक कॉज की वजह से हो सकता है, और एक्यूट जो प्रॉब्लम है ये आपको 3-4 दिन में ज़्यादा प्रॉब्लम करेगा, लेकिन उसके बाद में आपको आराम मिलना स्टार्ट हो जाएगा। तो एक्यूट प्रॉब्लम जल्दी ठीक हो जाता है देन क्रॉनिक के। तो क्रॉनिक प्रॉब्लम अगर आपको लंबे समय से प्रॉब्लम चल रही है तो ये आपको परेशान करेगी। इसके लिए आपको कुछ स्पेसिफिक ट्रीटमेंट लेने की ज़रूरत पड़ेगी। और एक्यूट जो है वो 7-8 दिन में ऑटोमेटिकली विदाउट मेडिसिन के भी ठीक हो जाता है। लेकिन मेडिसिन हमें इसलिए ले लेना चाहिए कि भाई आपको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं हो और ज़्यादा समस्याओं से आप परेशान ना हो, इसलिए आपको मेडिसिन ले लेना चाहिए। अगर आप ऑफिस वर्क है या फिर आपको ड्यूटी जाना है, सर्विसमैन है, या अगर आप फ्री घर पर बैठे हैं तो एक बात अलग है, लेकिन अगर आपको जाना रहता है तो 4 लोगों में जब आप छींकते हैं, खांसते हैं, तो वो भी ठीक नहीं है। अपनी बीमारी किसी दूसरे को देना ये थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है, इसलिए आपको मेडिसिन लेना चाहिए। बाकी जो एक्यूट प्रॉब्लम, वायरल इन्फेक्शन, थोड़ा बहुत इन्फेक्शन होते हैं, 7-8 दिन में ठीक हो जाते हैं, इसमें वैसे बेसिकली मेडिसिन लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अब फिर भी अगर आपको ज़्यादा प्रॉब्लम है तो कौन सी मेडिसिन लें और कैसे पहचानें। अगर लंबे समय से प्रॉब्लम चल रही है आपको, अगर 1 महीना हो गया, 2 महीना हो गया, तो ये क्रॉनिक प्रॉब्लम है। ये किसी स्पेसिफिक कारण की वजह से हो सकता है, जैसे कि ट्यूबरकुलोसिस है, लंग्स की कई बीमारियां हैं, एलर्जी है, एलर्जिक राइनाइटिस है, ठीक है, PND है, साइनसाइटिस है, इस तरह की समस्याएं जो हो सकती हैं, या DNS है। तो ये लंबे समय से प्रॉब्लम्स होंगी जो पीछे आपको कोई स्पेसिफिक कॉज होगा लंग्स की बीमारियों का। अब अगर मान के चलिए एक्यूट है तो ये आपको ये कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। एक्यूट में आपको थोड़ा बहुत वायरल इन्फेक्शन की वजह से जुकाम खांसी होगा, नाक से पानी आना, इस तरह के सिम्टम्स, हल्का फुल्का फीवर आना, इस तरह के सिम्टम्स आपको देखने को मिल जाएंगे। तो ये इसके लिए क्या ट्रीटमेंट लेना चाहिए? सबसे बेस्ट मेडिसिन है एलियम शीपा। एलियम शीपा आपको लेना चाहिए जब भी वेदर चेंज होता है, या आपको आँखों से एक्रेट डिस्चार्ज होता है, आँखों से जलन होती है जब पानी निकलता है, तो नोज़ में जलन होती है जब पानी निकलता है, तो इस तरह के डिस्चार्जेस होते हैं। इसके लिए आपको एलियम शीपा मेडिसिन लेना चाहिए। एलियम शीपा बहुत ही इफ़ेक्टिव और बहुत ही अच्छी मेडिसिन है जिससे आप इसे ठीक कर सकते हैं। तो एलियम शीपा, जो आपने देखा होगा जब हम प्याज काटते हैं तो प्याज काटते समय जो हमें आंखों से आंसू निकलते हैं, इस तरह की प्रॉब्लम हमें आंसू देखने को
मिल सकते हैं। तो एलियम शिपा जो मेडिसिन है ये 200 पोटेंसी में दिन में 3 बार सुबह दोपहर शाम को 4-4 5-5 ड्रॉप्स आपको डायरेक्ट टंग पर ले लेनी है। आप देखेंगे कि 2 से 3 दिन में आपकी जो प्रॉब्लम है धीरे धीरे ठीक होना स्टार्ट हो जाएगी। इसके साथ में नेट्रम म्यूर जो मेडिसिन है 200 पोटेंसी में, ये भी दिन में 3 बार सुबह दोपहर शाम को लेना चाहिए। दोनों मेडिसिन में कम से कम 15-20 मिनट का अंतर होना ज़रूरी है। ये मेडिसिन आप कम से कम 5 से 7 दिन के लिए लेंगे तो आपकी जो समस्या है वो धीरे धीरे ठीक हो जाएगी। जिनको लंबे समय से खांसी है, जिनको लंबे समय से कफ की शिकायत है, उनके लिए एक स्पेसिफिक मेडिसिन, एक सिरप मैं आपको बता देता हूँ जिसका नाम है कॉफसिन। मार्केट में अवेलेबल है, होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर पर आपको अवेलेबल होगी। आप इसी ईजीली कॉफसिन के नाम से सिरप जो है ले सकते हैं और उससे अपनी खांसी को ठीक कर सकते हैं। तो ये था आज के वीडियो का बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट टॉपिक। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें और कोशिश ये कीजिएगा कि कम से कम मेडिसिन खाएं, नेचुरल तरीके से ठीक होने की ज़्यादा कोशिश कीजिएगा। मैं फिर मिलता हूँ इसी तरीके से नई वीडियो में। तब तक के लिए वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर अपने दोस्तों के साथ जरूर करें। नमस्कार, थैंक्स फॉर वॉचिंग, जय हिंद।